हमारा पहला आता है टॉप लेवल मैनेजमेंट। तो मैंने आपको तो बता दिया कि जो टॉप लेवल मैनेजमेंट में होते हैं उसमें कौन कौन आते हैं, लाइक सीईओ आ जाते हैं, इसमें हमारे सीएफओ आ जाते हैं, इसमें हमारे चेयरमैन आ जाते हैं, जो भी होता है कि जनरल मैनेजर हो गया हमारा, प्रेसिडेंट्स हो गए, बोर्ड ऑफ प्रेसिडेंट्स हो गए हमारे, और कौन हो गए, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स। तो ये हमारे सब टॉप लेवल मैनेजमेंट में आ जाती है। जो पूरी हमारी जो फर्म होती है या ऑर्गेनाइजेशन होती है उसकी सारी पॉलिसीज बनाते हैं, ये रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाते हैं, ऑब्जेक्टिव्स इनके वो करते हैं। तो ये मतलब पूरी फर्म पे इनका वो चलता है। क्यों? क्योंकि ये टॉप लेवल के हैं, तो ये अथॉरिटी के बेस पे क्या हायर अथॉरिटी है, तो ये पूरी फर्म के डिसीजंस लेते हैं। ठीक है, तो ये हो गई हमारी टॉप लेवल मैनेजमेंट। लेकिन मैं और भी आपको बताती हूँ। They consist of senior most executive of the organization, मैंने आपको बताया सीईओ, सीएफओ, चेयरमैन, ये सब हमारे होते हैं। ओके, और ये जो होते हैं ना बहुत क्रूशियल पर्सन होते हैं। हम कहते हैं ना कि जो हमारे एक स्कूल का एग्जांपल ले लो आप अपने टीचर से इतना फ्रेंड बात कर लेते हो, लेकिन जब आप प्रिंसिपल सर के पास जाते हो या डायरेक्टर सर के पास जाते हो, आप उनसे इवन विश भी करते हो, लाइक गुड मॉर्निंग और गुड आफ्टरनून सर, तो उसमें भी आपको अलग से एक रिस्पेक्ट आप देते हो उन्हें। तो यानी कि ये बहुत क्रूशियल पर्सन होते हैं। क्यों? क्योंकि ये हायर अथॉरिटी होती है, तो हायर अथॉरिटी के लिए रिस्पेक्ट भी बड़ी अलग ही होती है। तो ये क्रूशियल पर्सन्स होते हैं और ये बहुत एसेंशियल होते हैं बेटा किसी भी चीज को करने के लिए। ये नहीं होते तो हमें क्या पता चलता कि फर्म की क्या पॉलिसीज बनानी है, हमें क्या उसके लिए हमें मतलब रिसोर्सेज चाहिए, क्या हमें उसके ऑब्जेक्टिव्स, क्या उसके रूल्स एंड रेगुलेशन, इवन कॉन्ट्रैक्ट हम आउटसाइडर से भी हायर अथॉरिटी के जरिए ही करते हैं। तो हायर अथॉरिटीज आर वेरी एसेंशियल फॉर लीडिंग एनी business, farm organization, anything. Okay. Okay. They have maximum authority. I have said that these are the higher authority person और ये top level के management भी होते हैं, तो उनकी जो authority होती है वो high होती है, maximum होती है। अब मैं अभी आपको कुछ main functions write down करवा रही हूँ, लिख लेना। Main functions performed by the top level managers. Okay. Main functions. First is determining the objectives of the enterprise. The objectives of enterprise. मैं अभी आपको सब बताऊंगी, पहले लिख लेते हैं। Then second है हमारा foreign plans and policies. Then third and fourth is responsible for वैसे तो उनके मतलब बहुत सारे अनलिमिटेड तो मैंने कहूंगी, लेकिन जो मोस्ट है और क्या कह सकते हैं, अगर आपने समझ लिया तो आप भी काफी कुछ अपने हाथ से लिख सकते हैं। लेकिन जो इनके मेन फंक्शंस होते हैं वो मैं आपको इसमें बता रही हूँ। अगर कॉन्सेप्ट समझ में आ जाता है तो हम कुछ भी लिख सकते हैं। ओके, लाइसेंस विद आउटसाइड वर्ल्ड। मेरी हैंड राइटिंग पता नहीं आपको समझ भी आएगी कि नहीं, ऐसी हो गई है मेरी हैंड राइटिंग। डील विद गवर्नमेंट अफेयर्स। ओके, तो ये क्या होते हैं बेटा, हमारे कुछ मेन फंक्शंस होते हैं which was performed by the top level managers. Okay, so first is determining the objectives of the enterprise. देखो बेटा, जो हायर अथॉरिटी होती है वही हमारे क्या कहते हैं पॉलिसीज ऑब्जेक्टिव्स करती है ऑर्गेनाइजेशन की, कि ऑर्गेनाइजेशन को क्या करना चाहिए, कि फर्म को क्या करना चाहिए। तो ये एक हायर अथॉरिटी होती है, तो इसी पे सारा बॉडी बनता है। देन फॉर्मिंग प्लान्स एंड पॉलिसीज, तो ऑब्जेक्टिव बना रही है तो उसी के हिसाब से प्लान्स एंड पॉलिसीज भी वो बनाती है। रिस्पांसिबल वेलफेयर सर्वाइवल, मतलब अब वो ऑब्जेक्टिव्स भी बना रही है, प्लान्स एंड पॉलिसीज भी बना रही है, तो वेलफेयर का भी सारा जिम्मा उसी पे आ जाता है। तो ये फंक्शन लाइसेंस विद आउटसाइड वर्ल्ड, लाइसेंस मींस इन कॉन्ट्रैक्ट with outside world and deal with the government affairs. तो ये तो हमारे जो हायर अथॉरिटी के लोग होते हैं वही करते हैं। तो आई होप आपको ये समझ आए होंगे। इसके 4-5 मेन फंक्शंस होते हैं, आप और भी लिखना चाहे तो लिख सकते हैं कि रिसोर्सेज भी यही करते हैं। सो डील विद
रिसोर्सेज, जितने भी रिसोर्सेज होते हैं इन्हीं के पास आते हैं, मतलब कि हमें इतने रिसोर्सेज चाहिए तो और भी आप बहुत सारे लिख सकते हैं, अनलिमिटेड है इनके लिए, अनलिमिटेड तो नहीं पर हाँ है मतलब और भी काफी है लिखने के लिए। दे आर रिस्पॉन्सिबल, ओके। ये जो बिजनेस इन्वायरमेंट मतलब यही सब है घुमा फिरा के, ओके। और जितनी भी ऑर्गेनाइजेशन में, और ये मिडिल लेवल मैनेजमेंट को इंस्ट्रक्शंस देते हैं क्योंकि इनके नीचे मिडिल लेवल मैनेजमेंट होता है इस वजह से। तो ये था हमारा कुछ टॉप लेवल मैनेजमेंट के ऊपर। अब हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे हमारा मिडिल